बहुत सारे लोग मुझसे आके बोलते हैं कि मुझको शेड का पेन हो रखा है, तो मैं आपको बताऊंगा शेड का पेन होता क्या है और कैसे होता है, और फिर उसका हम उसके बाद ट्रीटमेंट देंगे। आप बताइए आपको कैसा दर्द हो रहा है? यहाँ से दर्द पैर में रहता है जी। और पैर में दो उंगली में इसमें सुन्नापन भी रहता है। अच्छा अच्छा, मतलब इनको यहाँ दर्द रहता है पीठ में, और पीठ से पैर की तरफ दर्द जा रहा है नीचे पैर में, और नीचे की तरफ जाते जाते जो तलवा है पैर का उसमें सुन्नपन है और दर्द रहता है। तो अभी हम इनका ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे। ठीक है, चलिए आप लेट जाइए। ओके, जो इसमें मुँह डालिए। एकदम लूज छोड़ना है, टाइट नहीं करनी बॉडी, ठीक है? चेस्ट एकदम लूज छोड़िए। आप मेरी तरफ करवट पे आ जाइए, मेरी तरफ करवट ले लीजिए। बॉडी एकदम लूज छोड़ दो, ठीक है? लूज छोड़ दो, यह पीछे ऐसे छोड़ दो, इधर की तरह, इधर कर लीजिए। बॉडी एकदम ढीली छोड़नी है, ठीक है? एक गहरी सांस लो, छोड़ो। अब इधर की तरफ करवट ले लीजिए, उड़ा कह दिए। यहाँ से दर्द जाता है ना, इस पार्ट से, यहीं से जाता है ना? हाँ, यहीं से जाता है, ठीक है। मतलब सीधे लेट जाइए, पैर एकदम लूज छोड़ना है, ढील एकदम, ठीक है? लूज छोड़ो बिल्कुल, भैया बहुत टाइट कर रखा है आपने, बॉडी एकदम लूज छोड़ दो आप। करवट लेके बैठ जाइए, करवट लेके बैठ जाइए। एक बार बाहर चक्कर लगा के आएंगे, बताओ कैसा लग रहा है अभी आपको? तो आपको कैसा महसूस हो रहा है अभी? दर्द तो सही हो गया, दर्द नहीं हो रहा जी। थोड़ा उंगली में सुन्नपन है। अच्छा, उंगली में सुन्नपन है, बाकी दर्द के बाकी तमाम दर्द तो सही हो, ठीक है, ठीक, ओके। दर्द नहीं।